Hi, this is Mehul Nisser and you're watching me on Telegram. Hi, so welcome to Telegram. Thank you. Firstly, many congratulations. Kya kehna chahoge show ke baare mein? Thank you so much. Kuch jab bhi naya shuru hota hai to thodi si anxiety hoti hai aur excitement hoti hai. So very excited to be a part of this new venture by Rashmi Sharma and on Dangal. My first time on Dangal and I worked with Rashmi Sharma earlier. Very excited because it's a new genre, desi genre, and the show that is being launched is part 2, season 2. So season 1 ne bahut strong chhaap chhodi hai. So jab bhi aap koi naya sequel banate ho, so a bar is already set, so you have to go beyond that or at least reach till there. You know, we've seen a lot of seasons, jo season 2 ya 3 bante hain, they are not up to the mark. So that anxiety is that hope that the audience accepts and likes the show, like the season 1, and usse aage badh paaye. Okay, aapki character kya hai, to baat kare to sabse pehle ye bata dijiye aapka character kya hai, kya naam hai character ka? Mere character ka naam hai Ghanshyam. Main jo lead ladki hai Suman, उसके मामा का किरदार निभा रहा हूँ इस शो में. और चूँकि इसके माँ बाप नहीं है, मेरी बहन और उसके पति का देहांत हो गया था, तो मैंने सुमन और उसका भाई जो शिखर है उन दोनों को अडॉप्ट कर लिया था. एंड आई हैव टेकन केयर ऑफ देम सिंस देयर चाइल्डहुड. उनको पाला पोसा बड़ा किया है एंड इज़ अ वेरी लवेबल कैरेक्टर. और विपरीत उसकी जो बीवी बनी है मामी, शी डज़ नॉट लाइक देम. फॉर हर इट्स लाइक एन ऑब्लिगेशन, सो शी काइंड ऑफ हेट्स हिम. एंड जितना भी प्यार उनको मिलना है मामा से ही मिलता है. एंड मामा भी उनको अपने बच्चों की तरह इनफैक्ट ज़्यादा ही प्यार करता है, क्योंकि उनके खुद के कोई बच्चे होते नहीं हैं, क्योंकि उन्होंने इन दोनों को अडॉप्ट कर लिया था. ही हैड डिसाइडेड ही वोंट हैव हिज ओन किड्स. सो बाप जैसा ही या बाप से बढ़कर ही प्यार करता है दोनों को. वन थिंग अनुपमा में आई डोंट हैव अ वेरी रेकरिंग कैरेक्टर. इट्स अ रेकरिंग कैरेक्टर बट इट्स नॉट अ रेगुलर कैरेक्टर. सो जब भी भाई की ज़रूरत होती है या फंक्शंस होते हैं, भाई दूज होता है, रक्षाबंधन होता है, या स्पेसिफिकली जब भाई के लिए लिखा जाता है कैरेक्टर, तब मैं अनुपमा में आता हूँ. लाइकवाइज मैं इसके पहले स्टार का जो शो कर रहा था कभी कभी इत्तेफाक से, तो 8 से 10 महीने आई कुड नॉट डू टू शोज टुगेदर बिकॉज दे आई वॉज शूटिंग 28 डेज अ मंथ. So I had taken an exit from Anupama for a couple of months, almost 10 months. And they were sweet. Rajanji's production house is very accommodating and very sweet. Really love that production house also. They gave me an exit and did not replace me. And then they got me back when my show was over. So I think that's really very sweet of them to have retained me for so many months. And like I said, is show ke liye bhi, I've already spoken to them and यहाँ पे also I think they need around 15 days a month and in Anupama is not a very recurring is not a very regular character, so I think it's manageable. Okay, lastly ये जानना चाहेंगे कि आप बैंगलोर रियलिटी शोज़ आ रहे हैं, आप रियलिटी शोज़ में इंटरेस्टेड हो या नहीं हो, आप बिग बॉस अभी स्टार्ट करते हैं, आप कितना फॉलो करते हैं? I am a big follower of, I'm glad you asked me this question. I'm a big follower of Big Boss and I was hoping के मैं इस साल बिग बॉस करूँ. I'd also said it in one of my interviews earlier, but then fortunately, unfortunately, ये show मिल गया तो इसमें शुरुआत हो गई. But I would love to do a reality show and specially Big Boss in future. I think I also fit the bill for what they look out for because I'm very verbal, vocal, गुस्सा जल्दी आ जाता है. I stand up for the cause immediately and I fight for other people also. Like इस profession का right hand rule है that you always only fight for yourself. You should not fight for even your bestest of your friend who's a co-actor because at the end of it you will realize that जिसके लिए आप fight कर रहे हो वो तो भाई उठ के चला गया है and face आपका आ गया है. But that is not like me. I always fight for other person also. I've got into trouble also because of this lot of times. So I think I am very opinionated, rightly opinionated I would say. Pata nahi ab logon ko to lagta hai I am rightly opinionated. At the same time, you know, I am a good cook. I like cooking also and I am a little organized also and leadership qualities bhi hai. So I think
लोग जितने भी दोस्त मुझे जानते हैं पहचानते हैं दे से यू आर अ परफेक्ट मटेरियल फॉर बिग बॉस एंड इफ गॉड गॉड विलिंग आगे फ्यूचर में आई वुड लव टू डू बिग बॉस. इस बार एक्चुअली आई एम नॉट श्योर. नहीं कौन सुम्बुल को भी नहीं इमली को भी आई हैव जस्ट मेट हर वंस सो आई वुडंट से शी इज माय फ्रेंड. अब्दू है निमरित कौर है प्रियंका चौधरी नहीं इस बार को हाँ आई नो शालीन आई नो शालीन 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 इज अ ओल्ड फ्रेंड. ओके सो कितना सवाल करेंगे व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट. शालीन को जितना मैं जानता हूँ ही इज एंटरटेनिंग मस्ती भी है गुस्सा भी आता है उसको सो आई थिंक वो आगे तक निकलेगा एंड प्लस ही इज वन ऑफ द गुड लुकिंग गाइज इन द हाउस सो देयर इज ऑलवेज नीड फॉर आई कैंडी सो वो आई थिंक आगे तक निकलेगा. बट यू नो ये जैसे ही शो स्टार्ट हुआ वैसे ही शालिन को कहीं ना कहीं ट्रोल किया गया क्योंकि बिकॉज ऑफ हिज इमेज डोमेस्टिक वायलेंस की इमेज सो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे डू यू थिंक वो अपनी इमेज सुधारने आए. सी आई थिंक इट्स अ वेरी पर्सनल मैटर डोमेस्टिक वायलेंस का अगर उसके बारे में बोलेंगे बिकॉज टू ईच इज ओन जो चार दीवारों में होता है वो पांचवा दूसरा तीसरा इंसान कभी जज नहीं कर सकता. इफ इट्स बीन प्रूव्ड इन द कोर्ट ऑफ लॉ दैट देयर हैज़ बीन डोमेस्टिक वायलेंस देन मे बी ही ऑल्सो आई एम नॉट श्योर वेदर इट्स बीन प्रूव्ड इन द कोर्ट ऑफ लॉ. अगर लोगों की जजमेंट है तो ये गलत है बिकॉज आप किसी चीज़ को कोई पर्सनल मैटर को कभी जज नहीं कर सकते. जो चार दीवारों में होता है पति पत्नी के बीच में या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में वो सिर्फ उन दोनों को पता होता है तीसरे उनके माँ बाप या बच्चों को भी नहीं पता होता है क्या एग्जैक्ट रीज़न है. एंड लाइक यू आस्क मी इफ इज कम टू क्लीन हिज इमेज अबाउट डोमेस्टिक वायलेंस आई डोंट थिंक सो. आई थिंक ही इज़ वेरी मच एट पीस एंड काम विथ हिमसेल्फ एंड आई डोंट थिंक सो. वो बस इन्जॉय करने मस्ती करने आया है पैसे कमाने आया हूँ. I would rather be the part of the first main entry because I've seen that wildcard entry mein kya hota hai there's already a set of people they have their bonds and their connections made so it's very difficult for a person to break through. Jaise hota hai ki aap agar set pe bhi aap 2 mahine 3 mahine baad koi show join karo to break in the set of actors and get that kind of vibe and friendliness it takes time. Same I'm sure is in the case of Big Boss House because already aapke friend aapke groups aapke alliances aapke dost bane hote hain so I would rather be next year a part of the main first entries than the wildcard entry. फैंस को यही कहना चाहेंगे कि आज हमारे लिए बहुत अच्छा बड़ा दिन है नवरात्रि है चल रही है और हमारा शो आज लॉन्च होने वाला है सो आपका प्यार आपने जितना हमें पसंद किया है जितना हमारे साथ रहे हैं हमें देखा है वैसा ही प्यार आप इस हमारे नए शो पे भी दीजिए इसे भी सराहिए इसे भी उतना ही देखिए जितना आपने हमारे पुराने शोज़ को देखा है एंड आई एम श्योर यू लाइक द फ्लेवर ऑफ द शो द फेसेस आर गुड द एक्टर्स आर नाइस एंड बहुत सारी मेहनत की हमने. So please watch us on Dangal TV every day, Monday to Saturday at 7:30. Palkon ki chhaon mein season 2. This is Mehul Nisar signing off.